ग्लास जब ये अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम लोग। चाकू में धार नहीं है। यहाँ पर लिखा है दिवाली विथ MI। तो बहुत धार है, एक बार में काट दिया। बहुत तकलीफ हो रहा है चलने में, तो कुछ है इधर काट देना पड़ेगा। नाखून भी नहीं है इसका, देखिए कैसा चपरासी है। तो अगर उठा वो भी थोड़ा मोड़ा, आप देख ही सकते हैं। और ये टेम्पर ग्लास निकाल दिया जा रहा है। आपको बता दो ये टेम्पर ग्लास Xiaomi A1 का है। बॉक्स में कुछ पढ़ने का नहीं है, सब साइड इस पे लिखा हुआ है। इधर साइड में फेंक दो, ये देखिए फेंक दिया उधर। और साथ में एक साइकिल भी है, साइकिल भी देख लीजिए आप लोग। इधर अब आप देख सकते हो, ये है नहीं पता, ये है बैक फॉर स्क्रीन प्रोटेक्टर और ये है मेन स्क्रीन प्रोटेक्टर। देख लीजिए मेन स्क्रीन प्रोटेक्टर। और इसका क्या क्या मिलता है सॉरी, ये है मेन। और ये क्या है प्रैक्टिकल इन ग्लास से एक कागज है, एक क्लॉक है, अपना घर में का क्लॉक, आप जिसको अपना घर में भी सजा सकते हैं। और ये तो जो नहीं पता क्या काम है, चीनी काट देते हैं। अब इसका काट दीजिए भाई लोग। ये है सब चीज आप लोग देख दिया हुआ। प्लीज हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा।